अभी एक बार मैं दस मिनट के लिए गलत रास्ते पर पता क्यों चला गया मैप को फॉलो नहीं कर रहा था तो थोड़ा सा रास्ता गलत चला गया अभी सोच रहा हूँ केवल मैप को देख कर चलता हूँ जिससे टाइम से वापस पहुँचा जा सके इस टाइम पे सबसे बड़ी बात यह है कि मेरे पास ऑन रोड मतलब घर से बाहर कोई इंटरनेट कनेक्शन नहीं है और फ़ोन का भी कनेक्शन नहीं है अगर मुझे कोई ज़रूरत पड़ेगी ना तो वो पब्लिक बूथ था जो कल मैंने आपको दिखाया था उसे यूज़ कर सकता हूँ बस बाकी अभी मैं विदाउट गूगल घूम रहा हूँ हाँ सेफ्टी के लिए मैंने स्क्रीन शॉट ले करके रख लिया है मैप का बस इतना यूज़ किया हुआ मतलब हंड्रेड परसेंट स्मार्ट नहीं हो रखा थोड़ा सा पहले जमाने के हिसाब से चल रहा हूँ जैसे पहले लोग नक्शा ले चलते थे है ना कभी कैसे है? ऐसे भी जीना चाहिए ना तो हम तो बिल्कुल डिपेंड ही हो गए हर चीज़ के ऊपर हर चीज़ के ऊपर मतलब टेक्नोलॉजी के ऊपर उसके बाद मैं सोच रहा हूँ थोड़ा सा गाड़ी के लिए ना मतलब अपने पैरों के लिए ग्यारह नंबर बस के लिए फ्यूल ले लूँ क्योंकि तो ज़्यादा बिना फ्यूल के गाड़ी चलाने पर गाड़ी का इंजन ख़राब हो सकता है ठीक है ना तो देखते हैं आस में क्या रेस्टोरेंट है और वहाँ पे मेरे लिए क्या अवेलेबल है देखो बस स्टॉप पे एक फैसिलिटी और है ये तो सब जगह लिखा रहता है कि कौन सी बस कितने बजे कहाँ जाएगी पर रियल टाइमिंग जानने के लिए ना आप अपने फ़ोन को यहाँ टैप करके तो रियल टाइम जा सकते हो कौन सी बस कितनी देर में आएगी अच्छा है ना बस आपके पास इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए इसके लिए जो कि मेरे पास अभी है नहीं और मैं बस का यूज़ भी नहीं कर रहा हूँ बस आपकी इंफॉर्मेशन के लिए बता दिया कि ऐसा भी है यहाँ पर फो टू वन सेवन एक है यहाँ पर बेकरी ही पिज़्ज़ा वगैरह सब दिखा हुआ है इसमें हैं क्या अवेलेबल है खाने के लिए बर्गर भी है कि बंद है ओह है पर लोग ही नहीं दिखते यहाँ पे। इस टाइम से रहता है सर एक हाथ भी नहीं दिखा एक मिनट पहले वॉशरूम चल लेते हैं यहाँ से ये भी कमाल है फीमेल का एक अलग है और उसके बाद है। यूनिसेक्स कोई भी जा सकता है चलो वॉशरूम तो बोलिए पर अजीब सा है एक फीमेल के लिए अलग बना हुआ है और जो एक मेल के लिए बना हुआ उसमें है उसमें कभी जा सकता है फीमेल भी जा सकती है। तो हैं बढ़िया है रेस्टोरेंट में देखें क्या मिलता है यहाँ पर ठीक है सामने यहाँ लिखा हुआ है पिज़्ज़ा वगैरह पास्ता ये सब है अवेलेबल यहाँ पर हो गया क्वांटिटी भी अच्छी थी छोड़ना पड़ गया बट थोड़ा सा पर पैक करा के रख लिया मैंने बाद में काम आएगा यहाँ पे एक चीज़ अच्छी है ना जीएसटी वगैरह जो भी होता है ना टैक्स सब इंक्लूड करके लिखा होता है मेन्यू में तो इंडिया के इसमें तेरह से बीस रुपए का कुछ खर्चा हुआ लंच में तो ये है यहाँ की कॉस्टिंग अब एक बार में लंच का अगर तेरह सौ बीस रुपये हो गया तो सस्ते सस्ता समझ लो आप एक टाइम का जो मील है ना तीन सौ रुपये के आसपास का तो पड़ता ही है तो हज़ार रुपये पर डे का खर्चा है यहाँ पर ठीक फिर वो बता रहा हूँ लम कॉस्टिंग बाकी सब अब आपके ऊपर है क्या खाना है क्या नहीं खाना है कि है नहीं फिर ये मैं वापस इधर ना नाम वाले एरिया में आ

समान यहाँ पे ना टैन डॉलर तीस डॉलर बस कोई पंद्रह सौ दो तो हजार रुपये की यहाँ तक कोई लोकल सामान मिलता नहीं वैसे, ये लो, जो भी ले लो अच्छा तो ही मिलता है पर अभी फ़िलहाल तो मुझे यहाँ रहना है तो शॉपिंग अभी कुछ नहीं करनी है बाद में रखेंगे जाते हुए अभी इकट्ठा करके जरूरत इकट्ठा करके रखेंगे तो फिर बाद में पता नहीं कहाँ जा रहना है अभी कितने दिनों में कहाँ कहाँ पर तो डोना पड़ेगा उसको फिर तो बाद में सोचा जाएगा इसके लिए कि क्या खरीदना है क्या नहीं खरीदना है आपकी नॉलेज के लिए बस अंदर जाकर मैंने कुछ शॉट दिखा दिए तो इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि कितना है यहाँ पे सामान यहाँ का है ये लॉक टावर तो हमेशा ही ये भीड़ वाली जगह है ना वहाँ पर सिग्नल बना रखे हैं बाकी छोटी जगह पर नहीं बना रखे सिग्नल नहीं है वहाँ पर जैसे पहले देखे थे ना मैंने वहाँ पे हर छोटे चौराहे पे भी सिग्नल थे पर यहाँ पर केवल बड़े चौराहों के हैं में। right अब निकल चुका हूँ मैं सेंटर से बाहर Sí, sí, नहीं उतरूंगा क्योंकि फिर से जूते उतारने पड़ेगी यहाँ बैठते हैं थोड़ी देर और उसके बाद फिर चलेंगे यहाँ से पानी का भाव यहाँ पर कहीं कई दिन बोट में लह रहे यहाँ पर कोई रही है बोट की वजह से देखो लाइन है, इसको लेके भी जा सकते हैं पहले बता चुका ये अच्छी फैसिलिटी है साइकिल वाली यहाँ पर ना इजीली यूज़ कर सकते हैं बस आपके पास इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए जिससे वो जो बार कोड है, वो स्कैन किया जा सके। अदरवाइज़ वो अनलॉक नहीं होगी और फिर आप चला नहीं पाओगे यहाँ पर ना रेजिडेंस एरिया है फ्लैट है ये एक ये आवाज़ सुनो शांति से ये यह यहाँ पे ना 24 फोर आवर्स सुनाई देती है जंगल बोलते हैं ना जैसे गांव जंगलों में बोलते हैं वो पर यहाँ शहर के बीच में बोलते हैं ये बड़ी ईसी बात है लगती वैसे नहीं शहरों में बोलते हुए सुने जंगल ये फ्री टेलीफोन बहुत दिख गया यहाँ पे चलते फिरते पर मुझे अभी जरूरत नहीं किसी को कॉल करने की तो कोई यूज नहीं इसी वजह से मैंने यहाँ की अभी तक सिम नहीं लिया घर तो पर इंटरनेट है वहाँ पर वाईफाई से काम हो जाता है तो क्या जरूरत है और बाहर ही है टेलीफोन बोथाई पब्लिक लोकल कॉल करने के लिए वो भी फ्री है तो क्यों फालतू के दस डॉलर खर्च करने के इस बोर्ड को देख के कन्फ्यूज हो गया मैं ये आते वक्त ये ब्रिज बना हुआ था लिखा था पैराडाइज अभी लिखा है तो उस साइड वाला जो एरिया है उसका नाम लिखा है पर एक मिनट के लिए कंफ्यूज हो गया मैं रास्ता तो यही था नाम कैसे बदल गया अभी देखते हैं इस साइड में क्या लिखा है हाँ ये देखो इस साइड लिखा है सरफस पैराडाइज है ना मल हम सही आ रही है बिल्कुल वैसे तो ही मैं आप देख के चल रहा हूँ मैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है एंट्री हो गई हमारी ऑन आइसलैंड के अंदर अच्छा लगता है का करना देख के भी और मुझे तो करने में मज़ा आता है साइकिल बस ट्रैक मिलना चाहिए गाड़ियों के बीच में क्या मजा आएगा आधा ध्यान तो गाड़ियों पर लगा रखना है और गाड़ी वालों का ध्यान गलती से हट गया तो बस फिर दिक्कत ही दिक्कत है लेकिन पर यहाँ पे साइकिलिंग कर सकते हैं क्योंकि प्रॉपर ट्रैक बने हुए हैं अब तो फिलहाल शाम हो गई है घूमते घूमते पाँच गए शाम और अभी इंडिया में हो रहा होगा इस टाइम टाइम भाई साढ़े चार घंटे माइनेस कर लो आप तो एक बज रहा होगा एक चीज़ नोटिस की है मैंने जिस तरह से मॉर्निंग डे में मैंने लंच किया ना तेरह सौ रुपये का तो यहाँ पे ना अर्निंग भी उसी टाइप की है लोग लाखों में खर्च करते हैं और लाखों में ही कमाते हैं तो पता क्या समझ में आता है यहाँ आ के आपका लिविंग स्टैंडर्ड है ना वो चेंज हो जाता है बस डायरेक्टली सेविंग वही होगी जो जिस जगह पे होती है ना आपकी अभी भी वही सेम चार लाख कमाओगे यहाँ पे पाँच लाख कमाओगे तो उसमें सेवेंटी फाइव एटी परसेंट तो खर्च हो जाएगा आपका पर फ़र्क केवल इतना पड़ेगा जो कि मुझे अच्छा लगा कि जो रहने का आपका वो है ना स्टैंडर्ड वो चेंज हो जाएगा बस सबसे बड़ा फ़र्क यही है पर आखिर इसीलिए तो कमा रहे लोग बढ़िया रहने के लिए बढ़िया खाने के लिए है कि नहीं और जो बात करने वाले लोग हैं ना उनके लिए तो सही नहीं है ये जगह दिन भर में मेरी ना केवल चार से पाँच लोगों से बात भी होगी एक से मैंने बीच साइड में वो पूछा था कुछ चमकीली सी चीज़ पड़ी थी जो मैंने आपको वीडियो में दिखाई और रेस्टोरेंट वाले से बात भी थोड़ी थी और एक आदमी और मिला था मुझे वीडियो शूट करते देखते हुए उससे बात हुई थी और एक दो लोगों से ऐसी बात हो गई थी बहुत लोगों से बातें नहीं होती क्योंकि यहाँ पे ना लोग खाली कम मिलते हैं तो ये है पढ़ो और मेरी वीडियो में आपको तो दिख रहा होगा कितने लोग चलते हुए दिख रहे और ये सारी चीज़ें यहाँ ये जगह काम करने वाले लोगों के लिए केवल अगर आपको केवल रहना है आकर के ना तो मूड ख़राब हो जाएगा खाली बैठे बैठे कितने दिन घूम लोगे कहाँ घूम लोगे पैसे भी तो खर्च होंगे बैठे बैठे खर्च करोगे तो या तो आपके बहुत सारा पैसा है तब आप आ सकते हो घूमो केवल फिर और किसी और को भी ले लो साथ में उसको भी घुमाओ लो आपके लिए घूम रहा हूँ केवल मतलब दिखा रहा हूँ क्या जगह कैसी है जिससे आपको आने में कोई दिक्कत ना हो है नहीं थोड़ा आइडिया रहेगा जहाँ जा रहे हैं किस तरह के लोग मिलेंगे वहाँ किस तरह की लोकेशन होगी जैसे दिल्ली में तो काफ़ी लोग चलते हुए फिरते हुए हर जगह मिलते हैं है कि नहीं कुछ बोलते रह करो बीच बीच में हाँ ना कमेंट ही कर दिया करो और सब्सक्राइब तो जरूर कर दो भाई सब नए आए हैं ये जरूर करेंगे सब्सक्राइब करोगे आप देख लो कर दो कर देखो ये है कंटेनर फॉर चेंज जो पीए उसकी कुछ बॉटल होती हैं ना वो यहाँ पे चेंज हो जाती हैं और उसके बदले में आपको ये खबर टन सेंट पैसे कैन डाल लेंगे इसके अंदर और जितने कैन आप इसके अंदर दा डाल देंगे तो उसके हिसाब से पैसा सिस्टम ये रहता है क्या करना है आप पैसा आपके अकाउंट में आ जाए हर चीज़ है हर जगह हर तरह के लोग हैं हर जगह है ताकि नहीं बस थोड़ा सा तरीका बदल जाता है हर चीज़ का है इस मोड़ का स्टेट स्कूल छोटी सी बिल्डिंग है ग्राउंड फ्लोर पर अब तो लग रहा है कोई कन्वेंस पकड़ना पड़ेगा क्योंकि बैटरी डेड होने वाली है मोबाइल की और मोबाइल की बैटरी डेड हो गई तो ना वीडियो बन पाएगी और ना मैप दिखेगा तो अब इसको अब यहीं पे स्टॉप करते हैं और बस पकड़ के निकल लेता हूँ घर की तरफ तेज़ी से सही है ना जो लोग नए हैं उनको बता दूँ कि वीडियो मेरी आती है सैटरडे और संडे भारत के टाइम में सवेरे आठ बजे और अगर आने वाली और वीडियो अगर सैटरडे संडे में आपको देखनी है तो सब्सक्राइब करना पड़ेगा आपको मेरे चैनल को ठीक है जिससे कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको पता लग जाए और देख सकें हर बार सर्च नहीं करना पड़ेगा आपको तो वीडियो को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें जिससे आपके जानने वाले लोग भी देख सकें ठीक है ना ज़्यादा कुछ नहीं होना है इसके अंदर मेहनत नहीं लगनी है बस सब्सक्राइब जहाँ पे लिखा हुआ है काले रंग की पट्टी में उसको टच करना है आपने और छूते ही जादू होगा और वो सफ़ेद रंग का हो जाएगा उसमें लगी घंटी हिलने लगेगी इतना सही काम होता है तो सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और मेरी आने वाली वीडियो देखें बहुत सारी कंट्रियों में मैं जा चुका हूँ और आगे भी जाता रहूँगा अगर आप लोगों का सपोर्ट रहेगा तो मिलते हैं फिर अगले ब्लॉग में